Hello students, welcome to GateLectures.com. I am Puspanjay Kasyap, lecturer of Mechanical Engineering. In this lecture of strength of material, I am going to explain the topic pure bending. Okay. Now let's start. This is pure bending. What is pure bending? Question aata hai, what is pure bending? Previous lectures mein aap logon ne dekhe ki pure axial loading aur kuch examples humne dekhe pure axial loading ke. वैसे ही आप अगर प्योर बेंडिंग के बारे में बात करते हैं तो प्योर एक्सियल लोडिंग सबसे पहले देखते हैं कि प्योर एक्सियल लोडिंग क्या होती थी. जैसे कि आप लोग देखें कि एक्सट्रीम एंड्स पर कोई भी बार है उसके एक्सट्रीम एंड पर क्यों लोड अप्लाइड है, ठीक है. और किसी भी क्रॉस सेक्शन पर अगर मैं थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर कोई सा भी क्रॉस सेक्शन अगर मैं चूज करता हूं तो उस क्रॉस सेक्शन पर अपना लोड क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर. फिर उसके कुछ एग्जांपल्स किए कि बार इज नॉट अंडर प्योर एक्सियल लोडिंग बट सम पार्ट ऑफ बार, मतलब कि जैसे ए बी सी डी ई एक बार है तो उसका ए बी बी सी सी डी और डी पोर्शन जो है वो अंडर प्योर बेंडिंग है, अंडर प्योर एक्सियल लोडिंग. तो वैसे ही प्योर बेंडिंग के भी कंडीशन में होता है कि थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर द बेंडिंग मोमेंट विल बी कॉन्स्टेंट. किसी भी सेक्शन पर देखे तो बेंडिंग मोमेंट कॉन्स्टेंट होनी चाहिए. तो बाई डेफिनेशन फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके डेफिनेशन की बात करते हैं. A beam or a member is said to be under pure bending when it is subjected to two equal and opposite couples in a plane along the axis of the member. This couple is which type of couple? कैसा couple होना चाहिए? हम bending की बात कर रहे हैं and this couple is that is bending couple. That is bending couple. Okay. Now in such a way that the magnitude of bending moment remains constant. Throughout the length of the beam. इसका मतलब क्या है? केवल आपका bending couple होना चाहिए. Two equal and opposite bending couple acts. यहां पर clear बोल रहा है, a beam or a member is said to be under pure bending when it is subjected to two equal and opposite couples in a plane along the axis of the member. That is bending couple. Two equal and opposite अगर bending couples है, दोनों extreme ends पर केवल bending couple लग रही हैं, तो वो member क्या होगा? Member is under pure bending. Because कि कोई किसी भी section पर आप देखोगे just like pure axial loading कि उस पर भी extreme ends पे लगते थे, तो complete होता था. लेकिन इस condition में आप देखो तो bending moment due to presence of shear force भी होता है. लेकिन अगर कोई भी shear force प्रेजेंट है बीम पे अगर एक्ट कर रही है तो उसके कारण बेंडिंग मोमेंट आपकी कांस्टेंट नहीं होती है. बेंडिंग मोमेंट का वेरिएशन लिनियरली होता है, ठीक है. मैं पॉइंट लोड की बात कर रहा हूं, ठीक है. टीएसएल में अगर यूडीएल है तो वो पैराबोलिक, यूबीएल है तो सेकंड थर्ड ऑर्डर पैराबोलिक होता है. ओके. तो यहां पर अपना क्लियर क्या है, अगर प्योर बेंडिंग का कंडीशन है तो देयर इज नो शियर फोर्स, नो एक्सियल लोड, नो ट्विस्टिंग मूवमेंट. ओके.
That is, axial load is equal to shear force is equal to twisting moment is equal to zero and bending moment is equal to constant. Bending moment is equal to constant. Okay. So two equal and opposite couples act karenge. Kabhi bhi the value of shear force is equal to zero hoga. Pure bending ke condition mein the value of shear force act on the beam is equal to zero. Aap log previous lectures mein aap logo maine bending couple ke bare mein bhi bataya hai. Okay. Now dekhte hain kuch is tarah se hona chahiye. Just like this is a member of length L. अगर आप देखो bending couple अगर two equal and opposite bending couples मुझे act कराना है तो bending couple के लिए क्या करना होगा extreme end पर equal and opposite load लगाना होगा किस type का normal load act कराना होगा अगर suppose कर लो ये member है ये आपका तो यहाँ पर मैंने लगा दिया this is P और इस पर भी मैंने क्या लगा दिया this is also P दोनों side में P load हमने लगा दिया ये आपका इसका cross section है rectangular cross section है तो इस rectangular cross section का ये आपका हो गया this is D and this is B okay this is D and this is B अगर आप देखो तो these two forces creates a couple bending couple because these two loads are which type of load this loads are normal load and this creates a couple agar main in dono loads ko replace karna chahu to kis tarah se main replace kar sakta hu agar aap dekho to yahan se reaction bhi aapko usi type se mil rahi hogi yahan se reaction kis type se mil rahi hogi is type se this provides a reaction तो ये दोनों मिलके एक कपल क्रिएट कर रहे हैं दिस क्रिएट्स अ बेंडिंग कपल इन दिस डायरेक्शन एंड दिस टू क्रिएट्स अ बेंडिंग कपल इन दिस डायरेक्शन दिस इज पी इनटू डी एंड दिस इज आल्सो पी इनटू डी तो इक्वल एंड अपोजिट दिस इज एंटी क्लॉकवाइज दिस कपल इज इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंड दिस कपल इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन तो टू इक्वल एंड अपोजिट कपल्स क्रिएट्स अ two equal and opposite couples in plane along the axis of the member ठीक है ये दोनों लग गई तो अगर अब आप इसका bending का अगर आप थोड़ा सा imagination करो तो ये जो member है ये किस तरह से bend करेगा upper fiber एक जो bending हो रही है इधर से anti clock इधर से clockwise तो इसका जो upper fiber is in compression और ऊपर का fiber क्या होगा ये compressed होगा और नीचे का fiber क्या होगा elongate होगा मतलब कि tensile stress कुछ इसका shape इस तरह का हो जाएगा अगर आप थोड़ा सा देखो तो इसका shape कुछ इस तरह से convert होगा देखते हैं तो इसकी बेंडिंग जो होगी यहाँ पर कांस्टेंट बेंडिंग कपल्स एक्ट कर रहे हैं दोनों एंड पे मतलब कि इक्वल एंड अपोजिट बेंडिंग कपल्स आपके लग रहे हैं तो इसकी बेंडिंग कुछ इस तरह से होगी मतलब कि ये जो अपर फाइबर इज इन अंडर कंप्रेशन एंड द बॉटम फाइबर इज अंडर टेंशन एंड दिस लाइन दिस इज कॉल्ड अ न्यूट्रल फाइबर दिस रेड कलर फाइबर इज कॉल्ड अ न्यूट्रल फाइबर ओके And this type of bending is called sagging. Sagging or positive bending. Positive bending. What is ये upward direction में कैसा दिख रहा है? Concave upward. And sagging bending or
दिस इज कॉल्ड अ पॉजिटिव बेंडिंग. तो ऑलवेज एक चीज ध्यान रखना, अभी मैं थोड़ी देर बाद साइन कन्वेंशन भी बताऊंगा, तो साइन कन्वेंशन में ऑलवेज इस टाइप की बेंडिंग को पॉजिटिव बेंडिंग लेना है. मतलब कि जब आप बीएमडी ड्रॉ करते हो, जब बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाते हो, तो उसमें किस बेंडिंग मोमेंट को किस पोर्शन पे बेंडिंग मोमेंट पॉजिटिव है, किस पर नेगेटिव है, वो आपको सैगिंग और हॉगिंग बताएंगे. ठीक है, दिस इज द गिवन क्रॉस सेक्शन. अब इसको थोड़ा सा और करते हैं, ये समझ में आई बात. इक्वल एंड अपोजिट कपल्स एक्ट एट द एंड्स और थ्रू आउट द लेंथ. आपने देखा कि दिस इज सैगिंग. सैगिंग में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, सैगिंग और पॉजिटिव बेंडिंग में अपर फाइबर नॉट एक्सटर्नल, मैं अपर और टॉप और बॉटम की बात कर रहा हूं. तो टॉप फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड बॉटम फाइबर इज अंडर टेंशन. ओके, तो टेंशन में आने से ये क्या होगा, इसका लेंथ इंक्रीज होगा, ये कंप्रेशन में आ रहा है तो इसका लेंथ डिक्रीज हो रहा है. एंड न्यूट्रल फाइबर वो फाइबर होती है जो कि मैं आप लोगों को बेंडिंग स्ट्रेसेस में भी बताऊंगा, न्यूट्रल फाइबर जिसका लेंथ रिमेंस कांस्टेंट होता है, उसके डिफॉर्मेशन को हम नेग्लिजिबल मान के चलते हैं. ओके, दैट इज कॉल्ड अ न्यूट्रल फाइबर. नेक्स्ट वन, यहां पर अगर हम देखते हैं इस डायग्राम की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो ये सेम वही बीम है. अगर बीम की मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर अगर आप सपोज करो बीम का पोर्शन है, यहां से मैंने ये हटा दिया सिंपल. अगर आप देखो तो इस पर इक्वल एंड अपोजिट कपल्स अगर एक्ट कर रहे हैं, दिस इज एम, एम इज इक्वल टू पी इंटू डी, एंड दिस साइड इज आल्सो एम इज इक्वल टू पी इंटू डी, बट द डायरेक्शंस आर डिफरेंट. अब अगर आप यहां पर बात करते हो, कोई भी एक सेक्शन अगर हम लेते हैं, दिस इज ए ए सेक्शन, ए ए सेक्शन. तो ए ए सेक्शन की अगर मैं बात करूं, तो आप एक बात बताओ, ए सेक्शन पर एक्सियल लोड की वैल्यू कितनी है, एक्सियल लोड एट सेक्शन ए इज इक्वल टू जीरो. देन शियर फोर्स, शियर फोर्स एट सेक्शन ए इज इक्वल टू आल्सो जीरो, एंड ट्विस्टिंग मोमेंट एट सेक्शन ए इज इक्वल टू जीरो. हियर द बेंडिंग मोमेंट की अगर मैं बात करूं, तो बेंडिंग मोमेंट एट सेक्शन ए इज इक्वल टू एम. क्लियर सी बात है, आइदर राइट साइड और लेफ्ट साइड, जैसे आप वहां पर करते थे सेक्शन मेथड में, वैसे ही आपको यहां पर भी करना है. सिंपल सी बात है, सेक्शन मेथड को ही फॉलो करना है. बेंडिंग कपल्स की बात हम कर रहे हैं, बेंडिंग मूवमेंट्स की बात कर रहे हैं, तो ए ए सेक्शन के आइदर राइट साइड और लेफ्ट साइड की जब हम बात करते हैं, तो जब हम राइट साइड में जाएंगे तो एंटी क्लॉकवाइज इज पॉजिटिव, एंड जब राइट साइड में जाएंगे तो जब लेफ्ट साइड में जाएंगे तो क्लॉकवाइज इज टेकन एज पॉजिटिव. ओके, तो यहां पर अगर ए सेक्शन की बात करते हैं, बिकॉज दिस टाइप ऑफ बेंडिंग इज कॉल्ड सैगिंग और पॉजिटिव बेंडिंग, तो ये पॉजिटिव बेंडिंग होती है. इसलिए कभी भी जिस सेक्शन पर आपको बेंडिंग मोमेंट फाइंड आउट करना है, उस सेक्शन के राइट हैंड साइड का सम करो या लेफ्ट हैंड साइड का सम करो. जब राइट हैंड साइड का समीशन अगर लेके चलेंगे तो एंटी क्लॉकवाइज को टेकन एज पॉजिटिव, और जब लेफ्ट हैंड साइड में जाएंगे तो क्लॉकवाइज इज टेकन एज पॉजिटिव. तो बेंडिंग मोमेंट एट सेक्शन ए इज इक्वल टू एम इज इक्वल टू पी इंटू डी, और दिस इज पॉजिटिव, P into D पॉजिटिव इज इक्वल टू क्या है, कॉन्स्टेंट है थ्रू आउट द लेंथ, दिस इज कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट, हेंस बीम इज अंडर, हेंस बीम इज अंडर प्योर बेंडिंग, अंडर प्योर बेंडिंग. अगर हम इसका कुछ डायग्राम देखें, तो इस पर शियर फोर्स जीरो है, एक्सियल लोड जीरो है, ट्विस्टिंग मोमेंट जीरो है, तो उसका अगर आप देखो तो एक स्ट्रेट लाइन हो जाएगा, ए एल इज इक्वल टू एस एफ इज इक्वल टू टी एम इज इक्वल टू जीरो. सिंपल सी बात है, दिस इज, दिस पॉइंट इज ए एंड दिस पॉइंट इज बी, दैट्स व्हाई दिस इज ए एंड बी. तो ए एल डी एस एफ डी टी एम डी इसका तो कुछ होगा नहीं. बी एम डी की बात करते हैं, तो बी एम डी अगर मुझे बनाना है, तो ए पॉइंट पर दिस इज ए एंड दिस पॉइंट इज बी, अगर ए पॉइंट पर देखें तो दिस इज कॉन्स्टेंट मूवमेंट, दिस इज कॉन्स्टेंट मूवमेंट, एंड देन थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर दिस इज कॉन्स्टेंट, दिस इज कॉन्स्टेंट, एंड मैंने इसे पॉजिटिव लिया बिकॉज दिस इज सैगिंग कंडीशन. सैगिंग कंडीशन में किसी भी सेक्शन के अगर लेफ्ट साइड में जा रहे हो तो वो क्लॉकवाइज पॉजिटिव होती है, और राइट हैंड साइड में एंटी क्लॉक पॉजिटिव होती है. एंड द बेंडिंग मोमेंट डायग्राम इज लाइक दिस इज पॉजिटिव बिकॉज दिस इज पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट, दिस इज पी इंटू डी, दिस इज पी इंटू डी. इज इट क्लियर?
कॉन्स्टेंट बेंडिंग कपल्स एक्ट करेंगे एक्सट्रीम एंड्स पर, दोनों एंड पॉइंट पर इक्वल एंड अपोजिट, तो ये प्योर बेंडिंग में होगी। देखते हैं इसमें कुछ चीजें अगर फाइंड करना हुआ, अगर आप सपोज करो अपर फाइबर और बॉटम फाइबर की बात करते हैं, तो इस सैगिंग में अपर फाइबर किस में है, अपर फाइबर टॉप फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड द बॉटम फाइबर इज अंडर टेंशन, तो इसकी वैल्यू जो हमें फाइंड आउट करनी होगी, इसकी वैल्यू जो हमें फाइंड, दिस इज बी एम डी, ओके दिस इज बी एम डी। अब देखते हैं बेंडिंग स्ट्रेसेस की बात करते हैं। जैसे आप लोगों ने प्योर एक्सियल लोडिंग में, मैंने नॉर्मल स्ट्रेस की बात करी थी, सिग्मा इज इक्वल टू पी बाई ए, तो उसके कुछ कंडीशंस दिए थे कि उस फॉर्मूले को जो यूज करना होता है उसके कंडीशंस होते हैं कि बार शुड बी प्रिज्मेटिक एंड बार शुड बी अंडर प्योर एक्सियल लोडिंग, एंड थर्ड कंडीशन उसमें मैंने दिया था कि बार शुड बी मेड अप ऑफ सेम मटेरियल, ओके तभी आप वहां पर सिग्मा इज इक्वल टू पी बाई ए यूज कर सकते हैं। तो वैसे ही जब बीम, कोई भी बीम अंडर प्योर बेंडिंग होती है, तो उस कंडीशन में आप कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे। आप लोगों ने बेंडिंग इक्वेशन भी पढ़ा है, तो और बेंडिंग स्ट्रेस किस टाइप की स्ट्रेस होती है, दिस इज नॉर्मल स्ट्रेस, बिकॉज जो बेंडिंग जनरेट हो रही है वो किस टाइप के फोर्स से जनरेट हो रही है, दिस इज नॉर्मल फोर्सेज। अभी बस आप ये ध्यान रखो बेंडिंग स्ट्रेसेज आर नॉर्मल स्ट्रेसेज, ओके, बिकॉज बेंडिंग स्ट्रेस इज जनरेटेड ड्यू टू द एप्लीकेशन ऑफ नॉर्मल लोड, ओके। तो मैंने पहले भी बेंडिंग कपल के बारे में भी बताया था, बेंडिंग कपल इज अ एक्सियल लोड, ओके। तो यहां पर देखते हैं कि अगर मैं सिग्मा बी की बात करता हूं, यानी कि सिग्मा बॉटम या सिग्मा बेंडिंग क्या होता है, अगर आप देखो इसमें दो चीजें हम करते हैं, यहां पर एक टॉप एक बॉटम, दो फाइबर लेते हैं, टॉप फाइबर प्लस में होगा, अब टॉप फाइबर नेगेटिव होगी, सैगिंग के कंडीशन में टॉप फाइबर में कंप्रेशन हो रहा है, बॉटम फाइबर में टेंशन हो रहा है। तो अगर यहां पर हम देखते हैं तो इसे लेते हैं सिग्मा बी, एंड दिस इज एब्रिविएशन फॉर द बॉटम। बॉटम में क्या होगा, आप लोगों ने बेंडिंग इक्वेशन पढ़ा है, एम अपन आई इज इक्वल टू सिग्मा बी ओवर वाई इज इक्वल टू ई बाई आर। दिस बेंडिंग इक्वेशन इज यूज अंडर प्योर बेंडिंग, प्योर बेंडिंग कंडीशन में ही जो सोम इक्वेशन जो तीनों है, सिग्मा इज इक्वल टू पी बाई ए, एम बाई आई इज इक्वल टू सिग्मा बी बाई वाई इज इक्वल टू ई बाई आर, एंड टी बाई जे इज इक्वल टू टाउ बाई आर इज इक्वल टू जी थीटा अपन एल, ये तीनों फॉर्मूले हम प्योर के कंडीशन में ही यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे कंबाइंड के भी कंडीशंस को देखेंगे। तो यहां पर अगर आपसे मैं बात करता हूं, तो अगर आप देखो मैं बेंडिंग स्ट्रेस की बात कर रहा हूं, बेंडिंग स्ट्रेस क्या होती है, सिग्मा बी इज इक्वल टू, अगर आप यहां से देखो तो एम एम वाई अपन आई, आई इज वॉट, दिस इज द मूवमेंट ऑफ इनर्सिया अबाउट सेंट्रोइडल एक्सिस अबाउट विच द बेंडिंग टेक्स प्लेस, ओके। तो आई, और यहां पर अगर आप देखो तो वेयर आई इज इक्वल टू मूवमेंट ऑफ इनर्सिया, पहले भी बेंडिंग कपल में भी बता रखा हूं कि मूवमेंट ऑफ इनर्सिया अबाउट सेंट्रोइडल एक्सिस एंड वाई क्या है, वाई इज द डिस्टेंस ऑफ फाइबर फ्रॉम न्यूट्रल फाइबर। सिंपल सी बात है, वाई इज इक्वल टू वॉट, दिस इज द न्यूट्रल फाइबर, दिस सेंट्रल लाइन इज न्यूट्रल फाइबर, और यहां से कोई भी डिस्टेंस कि जिस फाइबर को आप देखोगे डेट इज कॉल्ड वाई। वाई को हम लेते हैं न्यूट्रल फाइबर से कोई सा भी फाइबर, अगर ऊपर के डायरेक्शन में या नीचे के डायरेक्शन में कोई सा भी फाइबर देखते हैं डेट इज कॉल्ड वाई डिस्टेंस, ओके। अब यहां पर देखते हैं, इसको मैं इस तरह से भी लिख सकता हूं, सिग्मा बी इज इक्वल टू एम बाई जेड, वेयर जेड इज इक्वल टू सेक्शन मॉडुलस, एंड जेड इज इक्वल टू आई अपन वाई मैक्स। अब अगर आप देखो तो वाई मैक्स की वैल्यू कितनी होगी, इसमें अगर आप देखो तो दिस इज डी बाई टू एंड दिस इज ऑल्सो डी बाई टू, तो वाई मैक्स की वैल्यू कितनी होगी, डी बाई टू, बिकॉज की टॉप पे भी जाओगे तो वाई मैक्स डी बाई टू, बॉटम पे भी जाओगे तो वाई मैक्स डी बाई टू। तो अब यहां पर देखते हैं, यहां पर सिंपल सी बात है कि अगर मैं सिग्मा बी इज इक्वल टू एम बाई जेड की बात करता हूं, ठीक है, तो आई बाई वाई मैक्स, तो जेड आपका टॉप और बॉटम दोनों के लिए बराबर होगा, बिकॉज टॉप और बॉटम दोनों के लिए
वाई की वैल्यू क्या है, डी बाई टू है, तो टॉप एंड बॉटम के लिए तो जेड तो बराबर होगा बिकॉज मूवमेंट ऑफ इनर्सिया इज कॉन्स्टेंट, प्रिज्मेटिक बीम है तो दिस इज कॉन्स्टेंट एंड वाई मैक्स इज सेम फॉर टॉप एंड बॉटम एंड एम इज कॉन्स्टेंट थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर, दैट्स वाई। तो बेंडिंग स्ट्रेस की अगर मैं बात करता हूं तो टॉप और बॉटम दोनों पर इक्वल क्रिएट होगा, सिग्मा बी बेंडिंग स्ट्रेस इज सिग्मा बी टॉप इज इक्वल टू सिग्मा बी बॉटम, ठीक है, सिग्मा बी बॉटम किस कंडीशन में, अंडर प्योर बेंडिंग, अंडर प्योर बेंडिंग, बिकॉज अगर आप देखो तो एम एम कॉन्स्टेंट है ही, जेड भी कॉन्स्टेंट हो गया, वाई मैक्स दोनों के लिए बराबर हो गया तो जेड भी कॉन्स्टेंट हो गया, और वो भी किस कंडीशन में, दिस इज अंडर, अगर आप देखना चाहो तो ये कंडीशन कौन सा एक्ट कर सकता है, अगर आप देखो सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन अगर है, सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन पे ही बॉटम और टॉप पर दोनों पर इक्वल होंगे आपके बेंडिंग स्ट्रेसेस, सिमेट्रिकल कंडीशन जैसे रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन हो गया या स्क्वायर क्रॉस सेक्शन हो गया, सर्कुलर क्रॉस सेक्शन हो गया, या आप ले लो आई सेक्शन हो गया, तो इन सब सेक्शंस में आपका क्या होगा, सिमेट्रिकल बन रहा है, यानी कि सेंट्रल लाइन से ऊपर की भी दूरी उतनी उतनी ही है और बॉटम की भी दूरी उतनी ही है, लेकिन इस अगर वो ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन हो गया, अनसिमेट्रिकल डायग्राम हो गया, तो न्यूट्रल एक्सिस से वाई मैक्स की डिस्टेंस टॉप का अलग होगा बॉटम का अलग होगा, तो उस कंडीशन में सिग्मा बी टॉप इज नॉट इक्वल टू सिग्मा बी बॉटम, इज इट क्लियर, ओके। तब यहां पर एक चीज देखते हैं, अब यहां से अगर मैं चाहूं तो जेड की वैल्यू फाइंड आउट हम कर सकते हैं, जेड की वैल्यू, अब एक चीज सबसे बड़ी बात है कि ये जो बेंडिंग हो रही है किस एक्सिस के अबाउट हो रही है, अगर आप यहां पर देखो दिस इज एक्स एक्स एक्सिस एंड दिस इज वाई वाई एक्सिस, अबाउट अबाउट एक्स एक्स एक्सिस बेंडिंग किस एक्सिस के अबाउट हो रही है, एक्स एक्स एक्सिस, तो एक्स एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे, दिस इज रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन, तो आई एक्स एक्स अपन वाई मैक्स इज डी बाई टू, तो आई एक्स एक्स कितना होगा, अगर एक्स एक्स के अबाउट देखें तो बी डी क्यूब अपन 12 रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन, दिस इज बी डी क्यूब अपन 12 इंटू 2 बाई डी, डी से 8 डी कैंसिल, 2 से 6 टाइम्स, दिस इज बी डी स्क्वायर अपन 6, दिस इज रेक्टेंगुलर सिमेट्रिकल के कंडीशन में कर रहा हूं, ओके। तो जेड जेड आपको पता चल गया, सेक्शन मॉडुलस निकल गया, सेक्शन मॉडुलस बी डी स्क्वायर अपन 6, जिस एक्सिस के अबाउट देखना है उस एक्सिस के अबाउट ही देखेंगे, ओके। नाउ द सिग्मा बी ऑफ टॉप, टॉप टॉप एंड बॉटम, मैं बेंडिंग स्ट्रेस की बात करता हूं तो प्लस माइनस पी डी, एम इज इक्वल टू पी डी अपन जेड इज इक्वल टू बी डी स्क्वायर अपन 6, दिस इज इक्वल टू 1 डी से 1 डी गया, 6p अपन बी डी, 6p अपन बी डी, दिस इज प्लस माइनस बिकॉज वन मेंबर द टॉप फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड द बॉटम फाइबर इज अंडर टेंशन एंड द बेंडिंग स्ट्रेस फॉर टॉप एंड बॉटम फाइबर फॉर द सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन इज सेम विल बी सेम, देन सिग्मा बी इज इक्वल टू द बेंडिंग स्ट्रेस for this question is equal to plus minus 6, this is not remember form, this formula is not need to remember it because ye formula jo hai aap har ek question mein question wise aap find out kar sakte hain, theek hai, to wo it depend upon the given cross section, to aap yahan par dekh sakte hain sigma b top is equal to minus 6p upon bd because sigma b टॉप पे क्या हो रहा है, अंडर कंप्रेशन है, अगर बॉटम की बात करें तो सिग्मा बी बेंडिंग स्ट्रेस फॉर बॉटम इज इक्वल टू 6p अपन बीडी, ओके, दिस इज फॉर द सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन, आपका मूवमेंट का वैल्यू भी डिफरेंट हो सकता है, तो इट डिपेंड अपन द गिवन क्रॉस सेक्शन एंड द गिवन मूवमेंट, द वैल्यू ऑफ गिवन मूवमेंट, इज इट क्लियर, टॉप एंड बॉटम फाइबर, हाउ वी कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ बेंडिंग स्ट्रेस फॉर द टॉप एंड द बॉटम फाइबर, ओके। Now, एक और देखते हैं, ये अगर आप देखो सिंपल सी बात है, सैगिंग का तो हमने कंडीशन देख लिया, सैगिंग में क्या हो रहा है, टॉप फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड बॉटम फाइबर इज अंडर टेंशन, तो अब यहां पर नेक्स्ट की बात करते हैं हॉगिंग के कंडीशन में, अगर आप सपोज करो यहां पर आपका जो लोड लगा हुआ है दिस इज पी, इस डायरेक्शन में अगर लग रहा है नेगेटिव का भी तो कंडीशन होना चाहिए, क्लियर है,
this is P and this is P. Reactions hai. So this couple, this two equivalent opposite forces creates a couple in clockwise direction. And agar yahan par dekho, to agar main ise maan lu, this is D and this is B. This is B. Okay. So yahan par kitna ho raha hai? P into D. तो यहां से कैसा आ रहा है, दिस इज पी इंटू डी. अगर आप यहां पर देख रहे हो तो थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द बीम बेंडिंग मोमेंट क्या है, कॉन्स्टेंट है. एंड दिस बेंडिंग मोमेंट इज कॉल्ड अ नेगेटिव बेंडिंग और हॉगिंग. ओके, नेगेटिव बेंडिंग और हॉगिंग. तो इसके कंडीशन में अगर इसके डायग्राम को मैं ड्रॉ करना चाहूं तो इस कंडीशन में क्या होगी, टॉप फाइबर इज अंडर टेंशन एंड बॉटम फाइबर इज अंडर कंप्रेशन. तो इसका अगर आप डायग्राम देखना चाहो तो किस तरह से ये दिखेगा आपको, दिस अगर इस बेंडिंग के कंडीशन में आप देख रहे हो तो टॉप फाइबर इज अंडर टेंशन एंड बॉटम फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड दिस टाइप ऑफ बेंडिंग इज कॉल्ड हॉगिंग और this type of bending is called hogging or negative bending. Hogging or negative bending. This is, this red color is what? This is the neutral fiber. Same condition, बस थोड़ा सा difference है कि आप जब sign convention के condition में आते हो तो किसी भी section से right hand side में clockwise is taken as negative and the left hand side में अगर जा रहे हो तो anti clock is taken as negative. जब आप sagging के condition में आते हो तो cross section के right hand side में anti clock is taken as positive and left hand side में clockwise is taken as positive. Okay, तो इसमें कैसा हो रहा है, this is convex upward, convex upward. This line is very important, concave upward and convex upward. तो यहाँ पर this is called a hogging or negative bending. तो इसके condition की अगर आप देखो तो इसमें भी आप क्या दिखा सकते हो, अगर मैं एक और यहां पर सिंपल इसका इसका जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम जो होगा वो कैसा होगा, दिस इज नेगेटिव बेंडिंग. अगर आप इधर आकर के देख लो तो मैं बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की शॉर्ट फॉर्म बात कर रहा हूं, तो यहां से ये कैसा होगा, अगर थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर दिस इज पॉइंट ए एंड दिस पॉइंट इज बी, देन ए एंड बी, दिस इज नेगेटिव बेंडिंग. ए पर कितना है, पी इंटू डी. अब ए के बाद थ्रू आउट द लेंथ ऑफ द मेंबर दिस इज कॉन्स्टेंट, दिस इज कॉन्स्टेंट. किसी भी सेक्शन की अगर आप बात करते हो तो दिस इज पी इंटू डी, पी इंटू डी. सिंपल सी बात है, अगर इसी में, इसी मेंबर में अगर आप कोई एक क्रॉस सेक्शन ले लो ए ए, तो वहां पर कितना होगा, बेंडिंग मूवमेंट विल बी कॉन्स्टेंट एंड दैट बेंडिंग मूवमेंट इज नेगेटिव. ओके, नेगेटिव बी एम डी. हॉगिंग इज कॉल्ड अ नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट. ओके, नाउ अगर आप आगे देखना चाहो तो नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट होने के कारण इसमें क्या हो जाएगा, अगर आप बेंडिंग स्ट्रेस की बात करते हो, सिग्मा बी इज इक्वल टू हाउ मच, प्लस माइनस. अगर यहां पर सिंपल अगर देखो, दिस इज अ बीम, दिस इज अ बीम, दिस इज अ सेंट्रल लाइन, दिस पॉइंट इज ए एंड दिस पॉइंट इज बी. दिस बीम इज अंडर हॉगिंग बेंडिंग मूवमेंट, टू इक्वल एंड अपोजिट कपल्स पी डी, पी डी एक्ट कर रहे हैं. तो अगर आप इसमें ए ए सेक्शन अगर एक आप लेते हैं, दिस इज ए ए सेक्शन, तो ए ए सेक्शन पर द एम एट सेक्शन ए ए इज इक्वल टू पी इंटू डी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट. एंड दिस पी इंटू डी इज टेकन इज नेगेटिव बिकॉज दिस इज नेगेटिव बेंडिंग. अगर आप आइदर राइट हैंड साइड जाते हो या लेफ्ट हैंड साइड जाते हो तो साइन कन्वेंशन क्या फॉलो कर रहे हो, राइट हैंड साइड में एंटी क्लॉक पॉजिटिव होती है, बट दिस इज क्लॉकवाइज, दिस इज माइनस पी डी. और राइट हैंड साइड, जब लेफ्ट हैंड साइड में जा रहे हो तो क्लॉकवाइज इज टेकन इज पॉजिटिव बट दिस इज एंटी क्लॉक, दैट्स व्हाई दिस इज माइनस पी डी. ओके, देन सिग्मा बेंडिंग इज इक्वल टू, अगर आप देखो तो यहां पर एम अपन जेड, जेड ले सकते हैं, एम अपन जेड किसी भी सेक्शन, अगर मैं क्रॉस सेक्शन एक्स एक्स की बात करता हूं तो जेड एट एक्स एक्स ले सकते हैं. That's then Z about XX is equal to IXX upon Y max. Y max.
तो इसकी बात करते हैं, मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस की बात कर रहे हैं हम। मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस कहाँ जनरेट हो रहा है? टॉप एंड बॉटम, बिकॉज की वाई मैक्स, जहां मैक्स होगा वहीं पर वो मैक्सिमम होगी। तो आई मैक्स अपन, दिस इज रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन, आपने पीछे भी देखा दिस इज रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन, तो सिंपल सी बात है बी डी स्क्वायर अपन सिक्स, दिस इज द जेड एक्सएक्स। देन सिग्मा बी, सिग्मा बेंडिंग इज इक्वल टू प्लस माइनस पी डी, पी डी अपन बी डी स्क्वायर, बी डी स्क्वायर अपन सिक्स, दिस इज इक्वल टू सिक्स पी अपन बी डी प्लस माइनस। एंड हेयर आपने जो सैगिंग में देखा था, सैगिंग में टॉप आपकी नेगेटिव थी और बॉटम आपकी पॉजिटिव थी, बिकॉज की टॉप बॉटम, टॉप फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड द बॉटम फाइबर इज अंडर टेंशन। तो यहां पर अगर आप देखो सिग्मा बी ऑफ टॉप इज इक्वल टू सिक्स पी अपन बी डी एंड सिग्मा बी ऑफ बॉटम इज इक्वल टू माइनस सिक्स पी अपन बी डी। बिकॉज जब आप हॉगिंग के कंडीशन में आते हो तो बॉटम फाइबर इज अंडर कंप्रेशन एंड टॉप फाइबर इज अंडर टेंशन। ठीक है, दिस इज द कंप्लीट एनालिसिस ऑफ प्योर बेंडिंग। नाउ नाउ आई एम गोइंग टू गिव द साइन कन्वेंशन ऑफ प्योर बेंडिंग। ठीक है, बेंडिंग मोमेंट साइन कन्वेंशन, साइन कन्वेंशन, बेंडिंग मोमेंट साइन कन्वेंशन। आप लोगों ने देखा अगर कोई भी मैं सेक्शन लेता हूं, सिंपल सी बात है दिस इज एनी सेक्शन एक्स एक्स, ओके, सेक्शन के राइट हैंड साइड में अगर बेंडिंग कपल कैसी है, एंटी क्लॉक, ठीक है, दिस इज एम, और लेफ्ट हैंड साइड में अगर वो कैसी है, क्लॉकवाइज एम, देन दिस इज कॉल्ड द सैगिंग, सैगिंग बेंडिंग, सैगिंग बेंडिंग। और यहां पर आप क्या कह सकते हो, बेंडिंग मोमेंट एट सेक्शन एक्स एक्स इज इक्वल टू प्लस एम, दिस इज पॉजिटिव। और अगर कोई भी क्रॉस सेक्शन गिवन है, किसी भी सेक्शन की बात आप कर रहे हो, एक्स एक्स सेक्शन, अगर इसके राइट हैंड साइड में मोमेंट कैसा है, दिस इज क्लॉकवाइज एम, और लेफ्ट हैंड साइड में एंटी क्लॉक एम है, तो आप क्या कह सकते हैं, दिस इज हॉगिंग, हॉगिंग बेंडिंग, और बेंडिंग मोमेंट एट सेक्शन एक्स एक्स इज इक्वल टू माइनस एम। इज इट क्लियर? दिस इज द साइन कन्वेंशन एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको हर एक क्वेश्चन में इसको फॉलो करना ही है, साइन कन्वेंशन। ओके, दिस इज द साइन कन्वेंशन। नाउ आई एम गोइंग टू गिव टू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स विद रिस्पेक्ट टू प्योर बेंडिंग। फर्स्ट पॉइंट, सेम एज द प्योर एक्सियल लोडिंग, किसी भी सेक्शन पर निकाल रहे हो तो सबमिशन करना होगा, ठीक है, वही चीज दे रहा हूं, बेंडिंग मूमेंट एट एनी क्रॉस सेक्शन, एट एनी क्रॉस सेक्शन इज इक्वल टू, इज इक्वल टू अलजेब्रिक सम, अलजेब्रिक सम ऑफ कपल्स और द मूमेंट्स, और द मूमेंट्स दैट इज अलोंग द एक्सिस ऑफ बीम, एक्सिस ऑफ बीम ऑन द LHS, ऑन द LHS ऑफ क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन ऑफ द बीम, ऑफ द बीम और द RHS क्रॉस सेक्शन ऑफ द बीम, ऑफ द बीम। सेम प्योर एक्सियल लोडिंग की तरह ही है, सेक्शन मेथड है दिस इज। एंड सेकेंड वन इज बेंडिंग मूवमेंट एट एनी, at any cross section is said to be positive, is said to be positive when, when it is acting in the clockwise
in the clockwise direction on LHS, on the LHS cross section, LHS cross section of the beam, of the beam, or anti-clockwise in the RHS cross section, in the RHS cross section of the beam, of the beam, and vice versa, and vice versa. Okay, तो यहां पर आप लोगों को जो मैंने साइन कन्वेंशन बताया, अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन वही चीजें हैं कि कोई भी क्रॉस सेक्शन है उसके राइट हैंड साइड पर अगर कैसा है एंटी क्लॉक, और लेफ्ट हैंड क्रॉस सेक्शन के लेफ्ट हैंड साइड पर दैट इज क्लॉकवाइज, इसको हमें टेकन एज पॉजिटिव लेना है, और उसका जस्ट अपोजिट हमें क्या करना है, नेगेटिव लेना है. ओके ओके, थैंक यू.